अफ्रीका में एक जेब्रा मिली जो जेब्रा जैसी दिखती ही नहीं थी। न धारियां साफ, न पैटर्न वैसा, बस भूरे रंग पर सफेद बिंदु। इसका नाम रखा गया टीरा, कारण एक दुर्लभ जीन बदलाव, मेलानिज्म, जिससे धारियां बनती ही अलग तरीके से हैं। इतनी दुर्लभ कि दुनिया में गिने चुने केस ही दर्ज हैं। लेकिन झुंड ने उसे अलग नहीं माना, वो भी उसी तरह दौड़ती और चढ़ती रही। प्रकृति नियम तोड़ती नहीं, नए नियम बनाती है, और टीरा उसका सबसे खूबसूरत उदाहरण है।